हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि आप फनी साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड कर सकते हैं नो कॉपीराइट। तो वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस यहां से आना है आप लोग को होम स्क्रीन पे, अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे। उसके बाद यहां से आप लोग को अपना प्ले स्टोर ऐप ओपन करना है। उसके बाद गाइस यहां से आप लोग को सर्च बार पे टाइप करना है यहाँ पे फनी साउंड्स। यहाँ पे आप लोग को लिख के सर्च करना है। मैं देखते हो पहले से ही यहाँ पे सर्च करके रखा हूँ। उसके बाद आप लोग को सर्च करने के बाद यहाँ से एप्लीकेशन बहुत सारा आपके पास आ जाएगा। तो इसमें ध्यान से आप लोग को डाउनलोड करना है गाइस, नहीं तो आपको अगर किसी अदर एप्लीकेशन का डाउनलोड कर लोगे तो वो आपको कॉपीराइट भी दे सकता है, आप लोग को स्ट्राइक भी पड़ सकता है आपके चैनल पे। तो आप लोग को सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि आप लोग कौन सा इसको डाउनलोड करना है। देख सकते हो आप लोग को ये वाला भी है, यहाँ पे आप लोग को इसको दिखाई दे रहा होगा। तो ये वाला में से डाउनलोड करने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, तो इसीलिए फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग को ये वाला देख सकते हो यहाँ पे निगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट, इस पर आप लोग को इस पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस यहाँ से आप लोग को डाउनलोड करना है। तो चलिए मैं यहाँ से पहले से ही डाउनलोड करके रखा हूँ। उसके बाद यहाँ से आप लोग को इसको ओपन करना है। अब गाइस यहाँ पे देख सकते हो, ये ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा, यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे लेटेस्ट पे क्लिक करके आप लोग वो वाला देख सकते हो जो नया नया आता है वो यहाँ पे देख सकते हो। नहीं तो आप लोग को यहाँ पॉपुलर पे क्लिक करना है, यहाँ पे जो पहले पॉपुलर हुआ है वही यहाँ पे शो होगा। तो अब गाइस इसको डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आप लोग से बता दूँ। सबसे पहले ऐसे आप लोग क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ से आप लोग इसको सुनना है। सबसे पहले इसको फुल सुन लेना है। उसके बाद फुल सुनने के बाद गाइस यहाँ से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस 1-2 सेकंड का रहता है। बस फुल इसको सुनने के बाद यहाँ से आप लोग को डाउनलोड पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सीधा मतलब आपके म्यूज़िक फाइल में ये डाउनलोड हो जाएगा। तो उसके बाद गाइस यहाँ से अब चलिए मैं आप लोग को बता दूँ जहाँ पे मैंने डाउनलोड किया है। तो चलिए यहाँ से हम अपना म्यूजिक ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद देखते हो यहाँ पे मैंने बहुत सारा डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो इसमें से कुछ मैं सुना देता हूँ आप लोग को। तो चलिए यहाँ पे आप लोग को अभी सुनाई दे रहा होगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप लोग भी डाउनलोड करके कहीं सा भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो, आप लोग को कोई सा भी कॉपीराइट नहीं मिलेगा। लेकिन ध्यान रहेगा इस आप लोग दूसरा एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करना, नहीं तो आप लोग को स्ट्राइक भी मिल सकता है। तो आई होप गाइस कि आप लोग को ये वीडियो समझ में आ गया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।